तो हेलो लोगों सबका स्वागत है रीफॉर्म रॉकस्टार में। तो गाइस लेकर आ गया हूँ हंग्री बर्ड्स की ईयर एंड अवार्ड्स 2020 की लेटेस्ट अपडेट लेकर। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए गाइस। इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि हंग्री बर्ड्स ईयर एंड अवार्ड्स कब आने वाले हैं। तो गाइस ईयर एंड्स अवार्ड काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग होने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। और गाइस चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हंग्री बर्ड्स के इस वीडियो पे एम करते हैं ओनली 111 लाइक्स के लिए। तो गाइस चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो गाइस आपको जैसा पता ही होगा कि कुछ दिनों पहले ही मैंने यहाँ पर हंग्री बर्ड्स ईयर एंड अवार्ड्स 2020 के नाम से एक यहाँ पर वोटिंग करवाई थी, जिसमें मैंने आपको अपने फेवरेट चीज़ों को पिकअप करने के लिए कहा था, जिसके लिए मैंने एक गूगल फॉर्म की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी थी। तो गाइस उस वीडियो में मैंने 1000 लाइक्स का एम रखा था, पर गाइस आपने अभी तक उसको पूरा नहीं किया। तो गाइस जब तक आप उसको पूरा नहीं करेंगे तब तक यहाँ पे ईयर एंड्स अवार्ड की यहाँ पर मैं उसके बारे में कुछ भी नहीं बता पाऊँगा। गाइस जैसा कि आपको अपने स्क्रीन पर दिखाई देता होगा, यहाँ पे अब तक 400 से ज़्यादा लोगों ने उस फॉर्म में वोट किया है और यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहा होगा। तो गाइस अगर आपने वोट नहीं किया है तो जल्दी से जाके वोट कर सकते हैं और साथ ही साथ उस वीडियो को जाकर लाइक ज़रूर कर दें। गाइस जैसे ही 1 के लाइक्स कंप्लीट हो जाते हैं मैं वहाँ ईयर एंड हंग्री बर्ड्स ईयर एंड अवार्ड 2020 लेकर आपके सामने आ जाऊंगा। जी हाँ गाइस उस पर 1 के लाइक्स कंप्लीट करवा दीजिए। उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिए। गाइस जैसे ही 1 के लाइक्स कंप्लीट होते हैं मैं यहाँ पर हंग्री बर्ड्स के ईयर एंड अवार्ड्स लेकर आने वाला हूँ, जिसमें आपको पता चलने वाला है उसके विनर्स। गाइस यहाँ पे 12 कैटेगरीज में डिफरेंट नॉमिनेशंस हैं जो कि आपको गूगल फॉर्म में देखने को मिल जाएगा। तो गाइस अपने फेवरेट मेंबर को जिताने के लिए आप ज़रूर जाकर वोट कर सकते हैं। वीडियो और फॉर्म दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइस इस वीडियो में इतना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, कमेंट करिएगा अपना फेवरेट पार्ट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।